गोश्त खाने के फायदे जानकर आप हैरान रह जाएंगे और अल्लाह के रसूल ने गोश्त खाने के बारे में क्या फरमाया है। आपने सुना होगा कि गोश्त खाने से ताकत मिलती है, लेकिन साइंस भी इसे सुपर फूड मानती है। इसमें प्रोटीन, आयरन और विटामिन B12 भरपूर होते हैं, जो दिमाग तेज करते हैं, मसल्स मजबूत करते हैं और इम्यूनिटी बढ़ाते हैं। यानी अगर आप कमजोरी महसूस करते हैं तो गोश्त आपकी ताकत वापस ला सकता है। अब सवाल ये है कि क्या गोश्त सिर्फ दुनिया में फायदेमंद है? नहीं। हजरत अबू दाऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गोश्त दुनिया वालों के और जन्नत वालों के खानों का